तो प्यारे बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो प्यारे बच्चों एक ट्रैक्टर है। और देखो इसके पीछे यहाँ पर इसकी ट्रॉली भी जुड़ी हुई है। और देखो इसके पीछे भी ट्रैक्टर है। और देखो बच्चों इसके पीछे भी ट्रैक्टर है। और देखो यहाँ पर भी ट्रैक्टर। और देखो बच्चों यहाँ पर भी। देखो बच्चों यहाँ पर तो बहुत ट्रैक्टर आए हुए हैं, बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों सभी ट्रैक्टर आए हुए हैं अपनी ट्रॉली के साथ। और देखो यहाँ पर ये क्या, देखो बच्चों ये तो खाने वाली चावल हैं। आज देखो बच्चों इनको लोड करेंगे ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में। चलो पहले बच्चों इस वाली ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड करते हैं। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हम चावल की लोडिंग कर रहे हैं। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से हमने इस वाली ट्रॉली में तो चावल लोड कर दिए। अब देखो बच्चों यहाँ से देखो ये वाला ट्रैक्टर जाएगा। चलो तुम जाओ, धीरे धीरे जाते रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से एक ट्रैक्टर चला गया है चावल लेकर। अब देखो बच्चों यहाँ पर ये देखो, ये वाला ट्रैक्टर है। ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है बच्चों यहाँ पर चावल के पास। ये देखो, हाँ बच्चों इसमें भी चावल लोड करने होंगे। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हम चावल की लोडिंग कर रहे हैं। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हमने तो इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी चावल लोड कर दिए एकदम अच्छे से। ये देखो बच्चों, हाँ देखो ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से जाएगा। चलो तुम भी जाओ, जाते रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। चलो तुम आ जाओ अब यहाँ पर। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है। अब बच्चों इसकी ट्रॉली में भी हम चावल लोड कर देंगे। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हमने चावल लोड कर दिए हैं इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी। अब देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से जाएगा। चलो तुम भी जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से देखो एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर देख रहे हो ये वाला ट्रैक्टर है। चलो तुम आ जाओ, अब आते जाओ आते जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है। अब बच्चों इसमें भी फटाफट से हम चावल लोड कर देंगे। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हमने चावल लोड कर दिए हैं इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी। चलो बच्चों अब देखो ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा यहाँ से। चलो तुम भी जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर देखो ये वाला ट्रैक्टर है। चलो तुम भी आ जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है चावल के ढेर के पास। ये देखो यहाँ पर चावल हैं। चलो बच्चों इनको भी भर देंगे हम ट्रैक्टर की ट्रॉली में। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से, ये देखो हमने तो इसमें भी बच्चों लोड कर दिए चावल एकदम अच्छे से। चलो बच्चों अब देखो ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से जाएगा। चलो तुम भी जाओ, जाते रहो, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। देखो बच्चों यहाँ से एक एक कर कर सभी ट्रैक्टर चावल के ढेर से चावल लेकर गए। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में, तो बाय बाय।